राम राम दोस्तों। आज मैं बताने वाला हूँ आपको एक पौधा जिस पे जो फल और बीज लगते हैं उसको आपने कभी ना कभी देखा होगा। और इसे क्या बोलते हैं आपके यहाँ, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, ये है वो पौधा और ये है वो फल। कहीं ना कहीं आपने इनको देखा होगा। तो आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो के साथ, और तब तक बने रहिए। अगर आपको नहीं पता तो कमेंट करके पूछिए, मैं आपको बताऊंगा कि ये हमारे यहाँ गांव में क्या बोलते हैं इसको। धन्यवाद।